तो हम लोग अभी है 15,300 फीट पे। हाँ। 0 पॉइंट व्यू देखो गाइस, लेकिन कपूर थोड़ा सा लेके हम लोग सूंघ रहे हैं ताकि, क्योंकि सांस फूल रहा है। सो हम लोग अभी है यमथांग वैली में। तो वैली देखो पूरा खाली दिख रहा है अभी। हाँ। लेकिन गुड मॉर्निंग। Good morning everyone and welcome to day 3 of Sikkim. This is not Sikkim basically. तो अभी हम लोग सुबह सुबह रेडी हो चुके हैं और देख के पता चल रहा है कि ठंडी में कांप रहे हैं हम लोग। और अभी जाएंगे 0 पॉइंट और जितना हो सके हम लोगों ने सारे मिलके 4 लेयर करके डाला है। इसके बाद अगर ठंडी लगेगी नहीं पता। अभी एंजॉयमेंट है तो ठंडी अभी सहन कर लेंगे, उतना भी कुछ नहीं है। तो अभी चाय पियेंगे, चाय पी के फिर जाएंगे। ये देखो उधर पे शायद दिख रहा है, हम लोग वो बर्फी में जाएंगे। तो अभी ठंडी में कांप रहे हैं। हाँ। चलो अभी गाड़ी में बैठते हैं, लेट्स गो, नहीं तो लेट हो जाएगा। यस चलो लेट्स गो। हम लोग का जर्नी शुरू हुआ सुबह 6 बजे। ये लगभग 1.5 घंटे का रास्ता है, लेकिन बीच में हम लोग ब्रेकफास्ट के लिए रुकेंगे, जहाँ पे जैकेट, शूज़ और ग्लव्स रेंट पे मिलेगा। जैकेट एंड शूज़ के लिए 100 रुपये एंड ग्लव्स के लिए 50 रुपये लगता है। ये जो 0 पॉइंट की जर्नी है ये पैकेज में इंक्लूडेड नहीं होता है, तो पर कार आपको 3,500 रुपये देना पड़ता है। तो हम लोग क्योंकि 6 जन थे इसके लिए हम लोग को थोड़ा ज़्यादा लग गया, लेकिन अगर आप लोग 10 जन रहोगे तो आप लोगों को पर पर्सन 350 रुपये ही लगेगा बस। तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट के लिए रुके हैं, ब्रेड जैम और चाय और सुबह भी चाय पी के निकले थे। और मैं एज यूजुअल एप्पल, कैशू ये सब तो खा के ही निकलता हूँ। और जो खाली पेट मैं नहीं निकलता। तो हम अभी ब्रेड जैम तो हो गया, अभी चाय पी रहे हैं। और ये जो शूज है ये यहाँ से लिया, तो ये 100 रुपीज पड़ता है, तो ये यहाँ से ही ले लिया। आगे फिर और शूज के अलावा और बाकी चीज भी ले सकते हो आप। हाँ, लेकिन हम लोगों को कुछ चाहिए नहीं शायद, तो हम लोग बस शूज ही ले रहे। हाँ। दीदी एक कम कर देना, मतलब हम हाई ऑल्टीट्यूड पे थोड़ा तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगा ही, तो आप लोग अपने साथ पॉपकॉर्न, डार्क चॉकलेट और सूंघने के लिए कपूर लेके प्लीज़ ट्रैवल करो। और आप लोगों के साथ अगर बड़े बुजुर्ग या फिर कोई बच्चा ट्रैवल कर रहा है तो आप लोग MG रोड से ऑक्सीजन का कैन ले सकते हो, जो लगभग 400 रुपये के अंदर मिल जाएगा। तो हम लोग अभी है 15,300 फीट पे। हाँ। 0 पॉइंट व्यू देखो गाइस, लेकिन कपूर थोड़ा सा लेके हम लोग सूंघ रहे हैं ताकि, क्योंकि सांस फूल रहा है, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत तो फूल रहा है। एंजॉय मतलब एक्सट्रीम लेवल का एंजॉयमेंट है, लाइफ टाइम एक्सपीरियंस। ये बचपन का सपना आज जाके पूरा हुआ। नहीं आएगा तो पता नहीं चलता। हाँ। लोगों को नहीं आएंगे तो शायद वीडियो में उतना पता नहीं चल रहा है, उतना फील नहीं होता है। यहाँ पे आके जो फील होता है, वीडियो जस्टिस कर ही नहीं रहा है, बिल्कुल भी जस्टिस नहीं कर रहा है ये व्यूज को। ओह ऑसम। चलो थोड़ा हम लोग एंजॉय करते हैं। और मम्मी पापा भी ऊपर ही ये लोग अपने डिस्कशन में लगे हैं। हम लोग उन लोगों को मेडिसिन ये नहीं मिल रहा था, तो हम लोग सोच यहाँ पे सिर्फ 1 घंटा ही मिलता है, क्योंकि इतना ठंडा। हाँ 1 घंटा से और फिर जैम भी हो जाएगा। और इसके बाद यमथांग वैली भी जाना है, फिर लंच भी करना है, फिर वो निकलना भी है। तो 1 घंटा मिलता है, तो हम लोगों को जितना हो सके यूटिलाइज करना है। और हम लोगों को थोड़ा बर्फ से खेलना भी है। हाँ, तो इसके बिना कैसे होगा। तो चलो थोड़ा नीचे जाते हैं। हम लोगों ने ग्लव्स और बूट्स लिया, बाकी कुछ चाहिए नहीं क्योंकि बहुत गर्मी है। गर्मी बहुत है, लेकिन हवा चल रहा है, तो ये सर में टोपी और थोड़ा जैकेट वगैरह और चलने के लिए बूट्स है। ठंड नहीं है, लेकिन हवा चल रहा है, तो कान में ये चाहिए होता है। हवा की वजह से कान में डालना जरूरी है। और अभी कितना बजा है? अभी शायद 9:30 अराउंड बजा है। 9:30 में ही धूप देखो। हम लोग का लक बहुत अच्छा था, कल बारिश हुआ था, हम लोग का लक बहुत अच्छा है। आज बिल्कुल भी बारिश नहीं है, कल रात को भी बारिश हुआ था। तो चलो थोड़ा वीडियोस ले लेते हैं हम लोग।
लेके आया, सांस फूल रहा है तो प्रिकॉशन जरूरी है यार, क्योंकि कल के लिए भी बचा के रखना है। यार यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा है, सच्ची में जाने का मन नहीं कर रहा है, बट क्या करूँ, टाइम हो गया, अभी जाना ही जाना है। चलो फिर दूसरी जगह पे जाते हैं। पूरा बर्फ ही बर्फ है, अमेजिंग। मेरा ऑन नहीं हो रहा है अभी, सच्ची में पूरा हाथ मेरा देखो, पूरा कैसे ऐसे जम रहा है, हाथ पूरा कांप रहा है मेरा। बट अमेजिंग एक्सपीरियंस, अमेजिंग अमेजिंग, मतलब नहीं आएंगे तो पता ही नहीं चलता। बिल्कुल बिल्कुल भी। कैमरा में वो मजा नहीं है जो मजा यहाँ पे आके है। हाँ। आप लोग आओ, सीरियसली मैं बोल रहा हूँ। और इतना भी टेंशन करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं मम्मी पापा को लेके आई हूँ और कुछ और भी, मैं तो पूरे टाइम गाना गाते गाते आया। हाँ ऐसा कुछ भी नहीं प्रॉब्लम है, थोड़ा बहुत है बट वो चल जाता है। जैसे हम लोग झेल लेंगे हम लोग अगर स्टेयर्स में जैसे चढ़ते हैं ना, थोड़ा सांस फूलता है, बस उतना ही, और बस। कुछ भी नहीं। और ओवर एक्साइटेड मत हो जाना, बहुत ज्यादा ऐसे अपने आप को पुश मत करना, बस कुछ भी नहीं होगा, डोंट वरी। बस लोग डरते हैं, हम 0 लोग भी डर रहे थे, हाँ, क्योंकि 0 मम्मी पॉइंट के पापा नाम लेके से। आए ना, हाँ, सास ससुर मेरे को। मेरे मम्मी पापा 60, मेरे पापा का 60 प्लस है, 65 प्लस 65 प्लस। हाँ, तो 65 प्लस में भी वो बहुत एंजॉय किया। मतलब ब्लॉग में फोटो भी डाल लूंगा, ब्लॉग में हम लोग उन लोगों का भी फोटो डालेंगे, मतलब पूरा सो के बर्फ में बर्फ से खेल के, और ग्लास भी ओपन कर लिया, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। और इतना अच्छा लग रहा है। मैं वैसे भी जैकेट देखो ओपन करके रखी हूँ, तो मैं तो पहले से ही जैकेट ओपन करके घूम रहा हूँ। और ये तो स्टाइल है यार, ये तो नॉर्मल जैकेट पहना हुआ है, मैं हाँ, फिर भी मैं ये तो वाला, वो वाला प्रॉपर जैकेट पहना भी नहीं। हाँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं, बट अमेजिंग एक्सपीरियंस हुआ। OMG, प्लीज गैंगटॉक विजिट करो, नॉर्थ सिक्किम, और ये 0 पॉइंट के नाम से प्लीज मत है। बारिश नहीं हुआ तो बेस्ट एक्सपीरियंस है। आप लोग आ जाओ, विजिट करो, विजिट करना चाहिए एक बार। सो हम लोग अभी है यमथांग वैली में। तो वैली देखो पूरा खाली दिख रहा है अभी, हाँ, लेकिन जहाँ से आए हैं उसके बाद उतना अच्छा नहीं लगेगा। ये टाइम फ्लावर है, अभी बहुत छोटा छोटा है। अब मैं एक तो वीडियो ले लेता हूँ, दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये टाइम पे बहुत ज्यादा नहीं है, शायद बारिश के बाद ज्यादा आएगा। ये देखो, यहाँ से हम लोग उधर पे थे ऑलरेडी, बट हाँ यहाँ पे बहुत ज्यादा हवा है। फ्लावर वगैरह है, बट वो अभी इतना बड़ा नहीं हुआ, बट अच्छा है। पानी जा रहा है, मैं आपको बैक कैमरा ऑन करके अभी तो आपको ज़्यादा फ्लावर्स देखने को नहीं मिलेगा, बट मॉनसून के टाइम पे वैली पूरा फ्लावर से भरा हुआ दिख जाएगा आपको। और यहाँ पे बहुत सारे यक भी देखने को मिल जाएगा। यमथांग वैली से हम लोग रिटर्न लाचुंग के सेम होटल पे ही आए, जहाँ पे हम लोगों को लंच दिया गया। और लंच में था दाल, चावल, सोयाबीन की सब्जी और अंडा करी, और ये पैकेज में इंक्लूडेड था। 0 पॉइंट से लौट के अभी फिर से हम लोग निकल गए MG मार्ग। ये अभी होटल से बिल्कुल पास ही है, हाफ किलोमीटर के अंदर है, तो इसके लिए चल के जाएंगे और उधर पे खाना भी खाएंगे। और अगर टाइम मिला, ये देखो मेरी भांजी कितनी क्यूट है, तो उसको लेके जा रहे हैं हम लोग खाना भी खाएंगे। अगर टाइम मिला, अगर बंद नहीं हो गया तो शॉपिंग भी करेंगे, लेकिन 8 बज चुका है, तो अभी देखते हैं। पहले खाना तो खाएंगे, बहुत जोर की भूख लगी है। तो ये देखो, हाँ, तो हम लोग खाना खाने चल रहे हैं। ये इसने चॉकलेट भी ले लिया, और हम लोग चावल वगैरह भी खाएंगे, और ये चॉकलेट खाएगी, है ना? तुमको चावल नहीं खाना है? तो चलो अभी देखते हैं, कोई बंगाली रेस्टोरेंट ढूंढेंगे क्योंकि सबके लिए। चलो, बहुत मुश्किल से हम लोगों को फाइनली एक बंगाली रेस्टोरेंट मिला है, बिकॉज़ बहुत लेट हो चुका था। और यहाँ पे हम लोगों ने सबके लिए वेज थाली ऑर्डर किया, उसके साथ ऑमलेट एंड फ़िश फ्राई ऑर्डर किया। तो अभी हम लोग खाना खा लेते हैं, डिनर कंप्लीट कर लेते हैं, और मिलते हैं कल नाथुला पास में। एंड अभी तक अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ये चैनल को, तो प्लीज़ जल्दी जल्दी लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और कल
देखिए नाथुला पास का जर्नी। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, स्टे ट्यून, बाय बाय।